अमेरिका में जब किसी को छींक आती है तो वो टिश्यू पेपर का इस्तेमाल करते हैं और उसे डस्टबिन में फेंक देते हैं। और जापान में जब किसी को छींक आती है तो वो हैंकी से नाक साफ करके उसी हैंकी को पॉकेट में रख लेते हैं। और अपने इंडिया में तो रुमाल की जरूरत ही नहीं पड़ती। No, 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 no. नहीं, सोचिए मत, सब्सक्राइब कीजिए